आप देख रहे हैं वॉइस टीवी, खबर सबसे तेज। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रक्षा शर्मा और आप देख रहे हैं सबसे भरोसेमंद न्यूज चैनल वॉइस टीवी। योगी सरकार द्वारा दिया गया अल्टीमेट समय यानी कि 10 जनवरी तक जानवरों को गौशाला तक सुरक्षित भेजने का फरमान फिरोजाबाद में खोखला साबित हो रहा है। यहां अभी तक ना तो कोई मुहिम चलाई गई है, ना ही अभी तक कोई आसार दिखाई दे रहे हैं। आवारा जानवर खुलेआम सड़कों पर खड़े हुए, बैठे हुए या अक्सर झगड़ा करते हुए दिखाई देते हैं। ऐसे में आमजन को इसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। आए दिन फसल को भी बर्बाद होते हुए देखा जा रहा है। हार कर किसानों ने खुद ही अपनी मुहिम चलाई और प्राथमिक विद्यालयों में इन्हें बंद कर दिया, लेकिन फिरोजाबाद में आज तक ना तो कोई टीम बनाई गई और ना ही इस मामले में अभी इन जानवरों को रखने के लिए कोई गौशाला और ना ही चिन्हित की गई। इस बारे में सिटी मजिस्ट्रेट प्रियंका सिंह का कहना है, आदेश मिला है, अभी हमारी टीमें लगी हुई हैं। हम लोगों ने कुछ जगह भी चिन्हित की हैं। फिलहाल जल्द ही टीमें अपना काम करेंगी। फिरोजाबाद से साहिल खान की रिपोर्ट। जी मैडम, 10 तारीख तक ये मुख्यमंत्री ने आदेश किए थे आवारा पशु पकड़ने की। किस तरीके की अभी तक कार्यवाही रही है आपकी तरफ से, निगम की तरफ से? ये आवारा पशुओं को रखने के लिए स्थलों का चयन कर लिया गया है जिला प्रशासन द्वारा, और उसके लिए संबंधितों को निर्देश कर दिए गए हैं कि सभी आवारा पशुओं को उसमें हम लोग विस्थापित करें।